करने के लिए सबसे पहले एक बात का ध्यान में रखें। विंड वेल्डिंग करने के लिए सबसे पहले एक टर्न छोटा रखें। थोड़ा टर्न छोटा रहना चाहिए ताकि दोनों भी के तरफ पहुंच जाएं। और दोनों भी के बीच में रखने, फिलर को बीच में रखें और टर्न का फोकस को दोनों साइड में लेके जाना है। जैसे कि अभी आप लोग को प्रॉपर तरह से मैं वेल्डिंग करके दिखा रहा हूँ लाइव। जैसे कि दोस्तों आप लोग देख रहे हैं कैसे मैं फोकस कर रहा हूँ, कैसे मैं वेल्डिंग कर रहा हूँ। अभी आप लोग को प्रॉपर तरह से वेल्डिंग कैसे हो रहा है मैं दिखा रहा हूँ। जैसे कि दोस्तों आप लोग देख रहे हैं कैसे वेल्डिंग हो रहा है। फिलर को बीच में रखना है और टर्न का फोकस को सिर्फ दोनों साइड में लेके जाना है। ऐसे ही वेल्डिंग करें। एक बात का ध्यान में रखें, फिलर कभी भी बीच में ही रखें। देखिए किस तरह वेल्डिंग हो रहा है। सिर्फ दोनों फोकस को, टर्च का फोकस को दोनों साइड में लेके जाना है और फिलर बीच में रहना चाहिए। फिलर बीच में रखें और सिर्फ फोकस से टर्च का फोकस जो हो रहा है